देखो, जब इन बड़े एस्केवेटर से पहाड़ों को खोदा जा सकता है तो फिर डायनामाइट लगाकर ऐसे धमाके करने की क्या जरूरत है? चलिए जानते हैं। दोस्तों, कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल होने वाले मटेरियल जैसे रोरी और बजरी पहाड़ों से ही निकलता है और इसके लिए सबसे पहले मजबूत पहाड़ों को तोड़ना पड़ता है। एस्केवेटर से पहाड़ों को तोड़ना काफी ज्यादा महंगा और टाइम टेकिंग होता है, इसलिए एक साथ ज्यादा एरिया में विस्फोटक डालकर ऐसे धमाके किए जाते हैं। इसके बाद पहाड़ों के छोटे छोटे टुकड़े होने पर इनको ट्रकों में लोड करके फैक्ट्री में ले जाया जाता है, जहाँ इनको छोटे छोटे पीस करके अलग अलग कंस्ट्रक्शन मटेरियल में बदल दिया